हेलो स्टूडेंट, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे ड्रिल मशीन। एक तरह का ड्रिल मशीन है, देखिए, जो इसका नाम है रेडियल ड्रिल मशीन। ठीक है, तो ड्रिल मशीन के बारे में इससे पहले हम लोग जाने थे कि ड्रिल मशीन कितने टाइप का होता है। जैसे कि हम लोग पढ़े थे सेंसिटिव टाइप ड्रिल मशीन, फिर मल्टीपल स्पिंडल ड्रिल मशीन, फिर गैंग टाइप ड्रिल मशीन, पोर्टेबल ड्रिल मशीन और अपराइट ड्रिल मशीन, ये सभी पढ़ते हैं। तो उसी के अंदर ये भी आता है, एक होता है क्या, रेडियल ड्रिल मशीन। तो देखिए, ये बहुत बड़े आकार का एक ड्रिल मशीन है जिसको हम लोग जाइंट ड्रिल मशीन के नाम से भी जानते हैं। तो ये इसका साइज इतना बड़ा है, पूरा एकदम जाइंट की तरह है, जाइंट यानी राक्षस की तरह है। ठीक है, तो इसको हम लोग रेडियल ड्रिल मशीन बोलते हैं। तो रेडियल ड्रिल मशीन में क्या होता है, जब हम लोग को बड़ा होल बनाना है, लार्ज सर्कल में पूरा होल करना है, या बड़ा साइज का ड्रिल बिट को हम लोग को फिट करना है, तो हम लोग ये रेडियल ड्रिल मशीन का यूज़ करेंगे। ठीक है, तो इससे क्या होता है, इससे जो बड़ा बड़ा जॉब है उसमें हम लोग ड्रिल कर सकते हैं, बड़ा बड़ा साइज का होल कर सकते हैं। तो देखिए, आज हम लोग इसी रेडियल ड्रिल मशीन का ये हम लोग का पिक्चर मैंने बनाया है, तो इसका पार्ट्स का नाम आज हम लोग बोलेंगे। ठीक है, तो देखिए, पहले जो हम लोग पार्ट्स शुरू कर रहे हैं, तो देखिए, ये जो नीचे वाला बेस है, बेस के ऊपर जो रखा है ये वाला, तो इसको हम लोग बोलते हैं क्या, इसको हम लोग बेड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बेड। तो इस नीचे वाले पोर्शन का नाम हो गया बेड। और इसके ऊपर ये जो है, जिसमें हम लोग जॉब को सपोर्टिंग के लिए जॉब को बांधते हैं, उसको मशीन वाइस के सहारे या किसी भी क्लैंपिंग के सहारे जब हम लोग जिस टेबल पे बांधते हैं उसको हम लोग टेबल ही बोलते हैं। क्या बोलते हैं, टेबल। तो देखिए, ये टेबल थोड़ा एल आकार का होता है। देखिए, ये टेबल को हम लोग पूरा घुमा सकते हैं, दोनों तरफ घुमा कर हम लोग एडजस्ट करते हैं। हम इधर भी जॉब को सेटिंग कर सकते हैं, इधर भी जॉब को सेटिंग कर सकते हैं। तो इसमें टेबल में थोड़ा ग्रूविंग कटा रहता है। तो ग्रूविंग क्यों कटा रहता है, ग्रूविंग इसलिए कटा रहता है क्योंकि नट बोल्ट द्वारा हम लोग किसी भी जॉब को क्लैंपिंग कर सकते हैं इसके द्वारा। तो इसको हम लोग घुमा के इधर भी सेट कर सकते हैं, उधर भी सेट कर सकते हैं। ठीक, तो ये हम लोग का टेबल हो गया। फिर आइए ये देखते हैं, ये जो बड़ा वाला हिस्सा है, ये लंबा जो वर्टिकल जो हिस्सा है, जिसको हम लोग कॉलम के नाम से जानते हैं। क्या नाम है, कॉलम। इसको हम लोग कॉलम के नाम से जानते हैं, इसको हम लोग कॉलम बोलेंगे। ठीक, तो ये हम लोग का जो ड्रिल मशीन का जो पिलर टाइप जो हिस्सा है, जो वर्टिकल हिस्सा है, उसको हम लोग बोलेंगे कॉलम। कॉलम के बाद आगे ये जो हम लोग हॉराइजॉन्टली जो हिस्सा है, इसको हम लोग बोलेंगे आर्म। आर्म यानी बाहु, यही है इसका हाथ। ठीक है, इसका बाहु यही है। तो ये जो है, ये कॉलम के अंदर रखा रहता है, सेट किया रहता है। तो इसको हम लोग पूरा 90 डिग्री 360 डिग्री में पूरा घुमा सकते हैं, इधर से उधर। तो ये हम लोग लॉकिंग स्पिंडल है। तो इसको अगर हम लोग खोल देंगे तो ये पूरा चारों तरफ पूरा इसके और घूम जाएगा। यानी हम लोग जॉब को किसी भी तरीके से सेट कर सकते हैं, किसी भी तरीके से हम लोग उसको लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये जैसे पूरा साइड में घूमता है, वैसे ही ऊपर नीचे अप डाउन भी करेगा। ये कॉलम के अंदर ही, कॉलम में पूरा तेल लगा रहता है, पूरा लुब्रिकेंट किया रहता है। ठीक है, तो ये अपराइट भी होता है और ये क्रॉस स्लाइड भी होता है। तो इसको इसलिए आर्म को हम लोग, आर्म में ही हम लोग का स्पिंडल है जिसमें हम लोग ड्रिल को लगाते हैं, वो फिट है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कि कौन सा क्या नाम है। तो देखिए, ये हो गया आर्म के बाद हम लोग देखेंगे क्या, ये हम लोग का लॉकिंग क्या हो गया, लॉकिंग लीवर हो गया, जिसको आर्म लॉकिंग लीवर भी बोल सकते हैं। क्या, आर्म लॉकिंग लीवर, ये हो गया। इसके द्वारा हम आर्म को लॉक कर सकते हैं। ठीक, तो अभी हम लोग अब बोले कि आर्म को ऊपर नीचे भी हम लोग कर सकते हैं। तो आर्म को हम लोग ऊपर नीचे करेंगे किसके द्वारा, ये हम लोग का एक लीड स्क्रू है, लीड रॉड है। ठीक है, ये तो इसके द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके द्वारा भी हम लोग पूरे आर्म को ऊपर नीचे कर सकते हैं। ठीक, तो ये लीड स्क्रू हो गया। लीड स्क्रू का एंगल हम लोग को पता है, लेथ मशीन में जैसा लीड स्क्रू है वही है। तो इसके द्वारा हम लोग इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। ठीक, अभी आगे इसके ऊपर ये हो गया हम लोग का हेड, ये मेन हेड हो गया है।
इसको हेड क्यों बोलेंगे? क्योंकि इसके अंदर ही सारा मैकेनिज्म है। ड्रिल का जो जितना जिससे घूम रहा है गियर मैकेनिज्म पूरा ये इसके अंदर ही है, इसीलिए इसको हम लोग हेड कहेंगे। हेड के अंदर क्या रहता है? हेड होता है उसका ब्रेन, तो इसका सारा कुछ जो मैकेनिज्म है वो यहीं पर है, इसीलिए इसको हम लोग हेड बोलेंगे। तो ये हेड को चलाता है कौन चलाता है? ये मोटर चलाता है, इसको हम लोग मोटर बोलेंगे। ये मोटर चलाता है, मोटर इधर सप्लाई देता है, फिर इधर गियर मैकेनिज्म होके पूरा वो स्पिंडल को घुमाता है। ठीक, तो ये हो गया हम लोग का हेड। तो ये हेड को ये इधर भी एक लीवर है, ये देखिए ये गियर चेंजिंग लीवर है। इसमें हम लोग बोले कि गियर है, तो ये गियर चेंजिंग लीवर हो गया। ये गियर चेंजिंग लीवर है। फिर इसके पास है ये हम लोग का फीड हैंडल है। ये जो है, ये देखिए हैंडल जो दिख रहा है पूरा ड्राइवर की तरह, गाड़ी की तरह जो हैंडल दिख रहा है, ये हम लोग फीड लीवर है। इसके द्वारा हम लोग क्या स्पिंडल को नीचे कर सकते हैं, ऊपर कर सकते हैं। ठीक, तो ये हम लोगों का फीड हैंडल हो गया। ये है फीड हैंडल। ओके, तो ये फीड हैंडल हो गया। और इसको हम लोग बोले क्या बोले? स्पिंडल जो घूमता है, ये इसके इधर गियर मैकेनिज्म चेंज करके ये पूरा हम लोग किसको घुमाएगा? स्पिंडल को। स्पिंडल के अंदर ही हम लोग सॉकेट के साथ या फिर स्लीव के साथ ड्रिल बिट को लगाएंगे, बड़ा साइज का ड्रिल बिट को लगाएंगे, फिर ड्रिल बिट पूरा जॉब को काटता जाएगा घूमते। ठीक, इधर स्पीड कंट्रोल, ये जो है स्पीड कंट्रोल स्विच है, इधर स्पीड कंट्रोल स्विच रहेगा। और ये गियर चेंजिंग लीवर रहेगा, इससे हम लोग गियर को चेंज करेंगे। ठीक, और ये इससे हम लोग फीड देंगे। और यहाँ पर देखिए एक और है, एक व्हील की तरह है, इसको हम लोग बोलते हैं फीड व्हील। क्या बोलते हैं? फीड व्हील। फीड व्हील का काम क्या है? फीड व्हील का काम है, अगर हम लोग सेट कर दें तो ऑटोमेटिकली इससे फीड होता जाएगा, तो ऑटोमेटिकली वो फीड करता जाएगा, तो हम लोग को हैंडल की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, तो ऑटोमेटिकली वो फीड होता जाएगा। फीड होके वो अंदर पूरा ड्रिल ऑटोमेटिकली कर देगा। तो उसमें हम लोग सेट कर देंगे पूरा नंबरिंग, जो कितने पे हम लोग को ड्रिल करना है। ठीक, तो यही इसका पार्ट है, देख लीजिए। तो ये पूरा मशीन हम लोग का है रेडियल ड्रिल मशीन। रेडियल ड्रिल मशीन में पहले हम लोग बोल दिए, इसको हम लोग बेड बोलते हैं, इसको टेबल, फिर ये जो वर्टिकल जो है जिसके ऊपर हम लोग का आर्म आता जाता रहता है उसको हम लोग कॉलम बोलते हैं। फिर ये हम लोग का तो आर्म हो गया, ये आर्म को लॉक करने के लीवर हो गया। ठीक, फिर यहाँ पर हम लोग का हेड हो गया, आर्म के ऊपर हेड है। हेड के साथ क्या लगा रहता है? हेड को चलाता है कौन? मोटर चलाता है। तो हेड के अंदर हम लोग का जितना भी गियर मैकेनिज्म है वो लगा रहता है। फिर उसके साथ हेड के साथ ही हम लोग का स्पिंडल लगा रहता है, जिसके सारे हम लोग ये ड्रिल बिट को घुमाते हैं। तो स्पिंडल घूमेगा तो ड्रिल बिट भी घूमेगा, ड्रिल बिट उसमें लगाते हैं हम लोग। तो उसका सारा लीवर, उसका कैसे हम लोग प्रोसेस करते हैं वो हम लोग दिखा दिए। ठीक, तो यही हो गया हम लोग का पूरा रेडियल ड्रिल मशीन का पार्ट्स। तो आप लोगों का समझ में आ गया कि रेडियल ड्रिल मशीन में क्या होता है। रेडियल ड्रिल मशीन में हम लोग कुछ भी बड़ा साइज़ का जब भी ड्रिल करना हो तो हम लोग ये रेडियल ड्रिल मशीन यूज़ करते हैं। तो इसको हम लोग और एक नाम से भी जानते हैं, क्या? जाइंट ड्रिल मशीन। ठीक, तो आज की क्लास में इतना ही। अगर आप लोगों को क्लास अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।